MKT चैनल में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं मशरूम पेपर फ्राई। ये सब्ज़ी बनाना बहुत ही आसान है और ये बहुत ही जल्दी मिनटों में तैयार हो जाती है और ये बहुत स्वादिष्ट भी बनती है। मशरूम और काली मिर्च का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है इसमें। तो चलिए जानते हैं इसे कैसे बनाया जाता है। मशरूम पेपर फ्राई बनाने के लिए सबसे पहले एक मसाला तैयार करेंगे, जिसमें हमने खड़ी सौंफ ली है और खड़ी काली मिर्च दानेदार, इन दोनों को एक बाउल में ले लिया है। इन दोनों इंग्रेडिएंट्स का हमें एक पाउडर बनाना है। हम मिक्सर जार में सौंफ और काली मिर्च को डालेंगे और इसका एक बारीक पाउडर बनाएंगे पीस के। सौंफ और काली मिर्च का पाउडर बनकर तैयार है। देखिए, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं है। पैन गरम करें गैस पे और उसमें रिफाइंड ऑयल डालें और उसे गरम होने दें। जब ऑयल गरम हो जाए तब आंच धीमी करके उसमें राई डालेंगे, उसे चटकने देंगे। साथ ही हम जीरा डालेंगे और उसे अच्छी तरह से चटकने देंगे। नहीं तो जब जीरा कच्चा रह जाएगा, राई हो कच्चा, तो टेस्ट बहुत ही अच्छा नहीं आएगा। तो इसलिए उसे धीमी आंच पे सौते करें। जब हमारा राई और जीरा सौते हो जाए, बस 1 मिनट के बाद में, तो अब आप उसमें स्लाइस किया हुआ प्याज डालेंगे। ये हमने स्लाइस किया हुआ प्याज लिया है। अब इसे पैन में डाल के उसे भी 4 से 5 मिनट तक सौते करेंगे, जिससे कि प्याज हमारा सॉफ्ट हो जाए। प्याज हल्का सा नरम हो जाए तब उसमें कद्दूकस किया हुआ या पिसा हुआ अदरक लहसुन का पेस्ट डालें और सौते करें 1 मिनट के लिए। 1 मिनट के बाद में आप देखेंगे कि प्याज और अदरक लहसुन सब एक साथ में मिल गया है। तब हम स्लाइस किया हुआ मशरूम डालेंगे और धीमी आंच पे उसे मिक्स करेंगे। 2 मिनट के बाद में हम उसमें करी पत्ता, हरी मिर्च और स्लाइस की हुई शिमला मिर्च डालेंगे और उसे भी 2 से 3 मिनट तक सॉफ्ट होने तक कुक करेंगे। हमने फिर उसे सभी चीज़ों को स्पून से मिला लिया है पैन में। फिर उसके बाद में हम उसमें हल्दी डालेंगे, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। इन सभी चीज़ों को डालने के बाद में हम एक बार फिर उसे चलाएंगे और देखिएगा धीरे धीरे हमारा शिमला मिर्च और सभी चीज़ें सॉफ्ट हो रही हैं। और इसे भी 2 से 3 मिनट तक कुक करना है। अब सबसे लास्ट में हम इसमें जो हमने सौंफ और काली मिर्च का पाउडर बनाया है वो उसमें सारे डाल देंगे और फिर 2 से 3 मिनट तक इसे कुक करेंगे और चलाएंगे। तो आप देखिएगा उसमें बहुत अच्छी सी खुशबू आएगी और इसे 2 से 3 मिनट तक पकाइए। मशरूम में सभी मसाले मिक्स हो गए हैं और ऑयल छोड़ दिया है। तब हम लास्ट में हरी धनिया या कोरिएंडर लीफ डाल के मिक्स करेंगे और गैस को बंद कर देंगे। तो लीजिए, हमारा मशरूम पेपर फ्राई तैयार है। अब आप इसे एक बाउल में गर्मा गर्म सर्व करें और ये खाने में आप इसे कभी भी बना सकते हैं। डिनर में बनाइए, ब्रेकफास्ट में बनाइए, लंच में बनाइए। ये सभी के साथ खाई जा सकती है। आप पार्टी में बना सकते हैं। तो आप बनाइए और मशरूम पेपर फ्राई का
मज़ा लीजिए। और अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड लाइक एंड कमेंट्स करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। थैंक यू।